अरे यार ये क्या हो गया? और नो, मेरी तो गाड़ी ही पलट गई। हाँ मैं थोड़ी देर में आती हूँ, अब बस में बैठने वाली हूँ। बचाओ प्लीज, हेल्प। अरे बाप रे, इस कुत्ते का तो ट्रैक्टर पलट गया, मुझे इसकी मदद करनी होगी। लेकिन यार अगर मैंने इसकी मदद करी तो मेरी बस छूट जाएगी। बस छूटती है तो छूटने दो, इसकी मदद तो आज मैं जरूर करूंगी। टॉमी बेटा गाड़ी ध्यान से चलाया करो, अगर मैं नहीं होती तो पता नहीं आज तुम्हारा क्या होता। अरे बाप रे, ये तो बहुत भारी है। थैंक यू आंटी जी, आपने मेरी मदद की, वरना आजकल कोई किसी की मदद नहीं करता। ओ शिट यार, ये बस तो चली गई। आंटी जी अब आप घर कैसे जाओगे? टॉमी बेटा तुम टेंशन मत लो, मैं पैदल चली जाऊंगी। आंटी जी आपने मेरी मदद की, मैं आपको पैदल नहीं जाने दूंगा। आप एक काम करो, मेरी गाड़ी में बैठो। टॉमी बेटा रहने भी दो, तुम क्यों परेशान होते हो? प्लीज आंटी जी गाड़ी में बैठ जाइए, मैं आपको आपके घर छोड़ दूंगा। टॉमी बेटा बस यहीं पर गाड़ी रोक लो प्लीज। इस प्यारे से टॉमी के लिए एक लाइक जरूर कर